पाकिस्तान में 400 ईयरली लगा सालाना जस्ट फाइनल डे है ये शुरू मैंने पिछले दिन साहिल को दिया था मैंने उस दिन चेक और ये कोई 40 बंदों को दिया रोज चला है ये मैंने उधर फाकी से बनवाया था अभी पिछले साल और ये बजट पूरा टाइम है पास मैं यार मैं कुछ बनावे कि पाकिस्तान में दिए जिन्हें मंगिया दे गाड़ी आ रही जो है यार ਇਹਦਾ ਕਿਹੜਾ ਬਿੱਲ ਆਣਾ ਜਿਹੜਾ ਮਰਜ਼ੀ ਕੋ ਬਿੱਲ ਕਰੀ ਜਾਓ ਉਹਦੇ ਯੂਜ਼ ਕਰੀ ਜਾਓ ਸਾਰੀ ਸਾਰਾ मेरे साथ ही आ रहे हैं ਸਕੈਨ ਕਰ ਹੈ ਹੀ ਸਕੈਨ ਤੂੰ ਸਕੈਨ ਕਰਨਾ ਯੂਜ਼ ਰਿਮੋਟ ਕਰ ਹਾਂ Awesome. ਮਿੱਟੀ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਕੋਲ ਵੇਖ
Watch out! Marked a location. ਸਵੇਰੇ ਉਹਨਾਂ Help! Thank you.
ਲੈਣੇ ਨਾ ਕਰ ਲਓ ਜ਼ਰੂਰ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ
नहीं नहीं वो मैं भी मैं स्कूटी घर साथ मैं स्कूटी लेके मैं कह रहा था चंगा किसने जाते हैं स्कूटी से कौन सी करें चलो ठीक मैं आ रहा आधा घंटा इतना बड़ा है थोड़ी बैठूगा हाँ वेपन मैं हाले तक मेरे ख्याल से 2 ही खरीदे मैंने बस फेवरेट हो ही नहीं ग्रोइंग ओल्ड ग्रोइंग ओल्ड जो गुजर जाता है वो चीज़ बूढ़ी हो जाती है ग्रोइंग ओल्ड ग्रोइंग ग्रो करने में ग्रोइंग ओल्ड इट सीम्स लाइक दैट पीपल आर यूज दिस वर्ड कि जो गुजर जाता है वो आपके लिए बूढ़ा हो जाता है उसकी रीज़न ये होती है कि आप उसे कुछ मुस्तंसर सा फ़ायदा नहीं हासिल कर सकते चीज़ हाथ में होते हुए आपकी ना nowadays you are just charming your life keep it up you should हार मानने वाला इंसान कामयाब होता है कभी भी नहीं हार माननी चाहिए बाहर निकलने की कोशिश कर रहा हूँ बट कुछ चीज़ मिल नहीं रही फैन ही बजा ਤੈਨੂੰ ਕਿ ਲੱਗ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਪੈਸੇ ਲਾ ਲਓ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਗਏ ਤੇ ਬਾਅਦ ਲੈ ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਏ ਤੇਰੇ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਖਾਲੀ ਹੈ
Head toward this point. हाँ chicken dinner